HIV, Human Immunodeficiency Virus. AIDS, Acquired Immunodeficiency Syndrome. Two terms which are so terrible, we get horrified. These are the most scariest disease in this era, right? And we as a dentist deal with two of the human secretions every day, which helps in transmission of these diseases, which are blood and saliva. Sweat is something which is not involved, and first is semen. But still, unfortunately, most of the dentists in India don't know that what if prick happened to you, where will you go, how will you treat such patients, how will you kill the bacteria if such patients are getting treated in your clinic, how will you clean the blood spill, how will you sterilize your instruments. And it is very unfortunate. So I want you guys to be responsible and spread this video. And if I am wrong in my research, please do correct me also if you know much better than me. And spread this video, especially in the colleges, so that people can know from the root itself. Right? So I'll start with a question, a simple question, that I know that most of you don't want to do such patients. You want to refuse such patients. But is it legal to refuse such patients? No, it is not. You will be a criminal if you will not allow such patients to get treated in your clinic. Right? So, always remember, you cannot refuse such patients just because they are HIV patients, firstly. Secondly, what will you do? You'll ask the patient to sit. The patient is giving you the history. He is being honest. He or she is being honest. Take the history. Ask the patient that from how long he is being HIV or AIDS patient. After that, call the concerned doctor who is in charge of that patient under HIV or AIDS and ask them that will it be right to treat this patient in my clinic under this sterilization protocol, and this is my sterilization protocol, and will it be right, will it be safe for the patient and for me and for my staff? If the doctor is allowing you to, you can go for that with their guidelines. If doctor is not allowing you to, if he is or she is telling you that please refer it back to the hospital, we will get it done in the hospital by the hospital dentist under certain conditions, please refer it to them. But please note, with a very polite language, these are the HIV patients who are getting killed not only because of the disease every day, but also in the social manner. You are doctor, you are decent, they expect something from you, so be decent, don't judge them. And never get their status unprotected. Their HIV status should be protected. Train your assistant, your receptionist, every person in your clinic to not to spread this news like a gossip. Right? Always remember that. Now this will be the case when patient is telling you. Yahan to aapko patient bata raha hai ki main HIV hu. What if the patient is not telling you? This will be in lower social economical areas where especially drug abusers are there. They're not going to tell you that they are HIV patients. They'll never tell you. Then how will you know? You should know the oral manifestations of HIV. Firstly, if you have certain amount of doubt, even a single amount of 1% amount of doubt, ask the patient to go to the government hospital and get their checkup done and give the report of HIV. That is free and it will be comfortable for the patient. So tell them to go for this government hospital and get it done. Then only I'll treat you. This is your right. This is something legal. You're asking for the right thing. Right? Now you know the first part. I'm going to tell you three parts. First part is clear, that how will you treat that patient or where will you refer this patient and how will you do that. Now second part, what if you will treat the patient? How will you sterilize your instruments? How will you clean the blood spill? This is very important and interesting part. Now let me tell you very, very clearly. You have to go for the universal protocols, yes, right? But what I do is, I feel that every patient is my HIV or hepatitis patient. Har instrument ko main is tarike se clean karwata hu, jaise ki mere har instrument pe HIV aur hepatitis lagai tha. Us tarike se clean aur bahut simple procedure hai. Bahut simple procedure. क्या क्या इन्वॉल्व है? सिर्फ दो इरिगेंट्स इन्वॉल्व है. सिर्फ दो से तीन स्टेप का प्रोसीजर है जो आपके असिस्टेंट बहुत आराम से सीख सकते हैं. पहला पॉइंट, वॉश द इंस्ट्रूमेंट्स. ब्लड को हटाइए आप सोडियम हाइपोक्लोराइट से.
क्यों मैं बताऊंगा आपको, सोडियम हाइपोक्लोराइड से या फिर हाइड्रोजन पेरोक्साइड से, बट सोडियम हाइपोक्लोराइड से भी पार्ट आइए, वॉश कीजिए, फिर आप कहाँ डालेंगे इंस्ट्रूमेंट्स को, डालेंगे 2% ग्लूटरेल्डिहाइड के अंदर. एंड वॉट इज 2% ग्लूटरेल्डिहाइड, दिस इज दिस. और इससे पहले आप लोग सोचा रहे बड़ा महंगा तो ले लिया आपने, ये सिर्फ 500 रुपए का आता है और पूरे साल चलता है, साल से भी ज्यादा, महीने के आपके 100 रुपए का भी इन्वेस्टमेंट नहीं है इसका, 100 रुपए का भी नहीं है, राइट. तो 500 रुपए का ये लीजिए, इसके साथ एक एक्टिवेटर आता है दिस, इसको बनाइए एक बड़ी किडनी बड़ी सॉरी अपने ट्रे में, और इंस्ट्रूमेंट्स को वॉश करने के बाद, वाटर से वॉश करने के बाद इसके अंदर डिप करेंगे आप कितने घंटे के लिए. अगर स्पोर्ट्स को नहीं मानना चाहते तो 2 से 3 घंटे, और अगर स्पोर्ट्स को मानना चाहते हैं तो 3 से 10 घंटे. तो रात में मेरा असिस्टेंट सब वॉश क्लियर करने के बाद इसमें डाल के छोड़ जाता है, 3 से 10 घंटे आराम से सुबह तक स्टरलाइज होते हैं, जिसमें 95% तक एचआईवी के चांसेस खत्म हो जाते हैं. इफ आई एम रॉन्ग यू कैन करेक्ट मी इन द कमेंट सेक्शन, दिस इज व्हाट आई हैव रिसर्च्ड अबाउट एंड आई टुक 2 to 3 days फॉर दैट, ठीक है. बट अब 5% और का क्या, अब जो मैं आपको नेक्स्ट बताने वाला हूँ 5% और का, तो आप हैरान रह जाएंगे कि 5% और इसी से मर जाएंगे. जब इसके बाद मैं इंस्ट्रूमेंट्स को निकलवाता हूं तो वाटर से फिर क्लीन होंगे, इसके बाद निकलने का वाटर से फिर क्लीन होंगे, वाटर से क्लीन होने के बाद वो कहां जाएंगे, एंडोडोंटिस्ट को मजा आ जाएगा उसमें. 5% से लेके 6.15% तक वाले सोडियम हाइपोक्लोराइड के अंदर. पर हां, सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट के अंदर बाहर निकाल देना, वरना काले पड़ जाएंगे इंस्ट्रूमेंट्स, ये भी याद रखिएगा. इसको होम ब्लीच भी कहते हैं, ठीक है, होम ब्लीच भी कहते हैं इसको, और कोरोजन हो जाता है अगर 10 मिनट से ज्यादा आप डालेंगे. 10 मिनट के लिए इंस्ट्रूमेंट्स को डाला, निकाला, वॉश किया, ऑटोक्लेव किया, रख दिया. कितना देर का प्रोसीजर हुआ ये, रात भर तो वो रखे ही रहे, 5 मिनट ही बस वॉश करके ग्लूटरेल्डिहाइड में डाला, 5 मिनट इसमें लगे, 5 मिनट लग के राइस में डाल दिया, रात भर रखे रहे, सुबह 10 मिनट इसमें डाला और 15 मिनट का ऑटोक्लेव. कितने 15, आधा घंटा भी नहीं, एचआईवी 100% killed. And if I am wrong, you can correct me. This is what I have read. तो अभी तक आपने जाना कि कैसे किस तरीके के इन पेशेंट्स को आपको ट्रीट करना है, कहाँ रेफर करना है, कहाँ भेजना है, और अब आपने ये जाना कि आपको इन पेशेंट्स को ट्रीट करना है अगर, तो इंस्ट्रूमेंट किस तरीके से स्टरलाइज होंगे ट्रीट करने के बाद, और पहले भी आप हमेशा ऐसे ही कीजिए, और उस दौरान ब्लड स्पिल कम से कम कीजिए, ब्लड स्पिल होता है तो उसी से सोडियम हाइपोक्लोराइड से 5 से 6.5% होम ब्लीच से क्लीन कीजिए. यहां तक समझ में आ गया, इसके बाद खतरनाक वाली बात कर लेते हैं हम, कि समझ लीजिए यू गेट प्रिक्ड. वॉट इफ यू गेट प्रिक्ड, क्या आपको हो गया एचआईवी? नहीं. जब एचआईवी आपको, अगर आपको गलती से कोई प्रिक हो जाती है, आपको लगता है कि एचआईवी का ब्लड आपके ऊपर प्रिक हो गया है, तो वो अभी डेंड्राइटिक सेल्स में, दैट मीन स्किन सेल्स के अंदर है, और जब तक वो लिम्फेटिक वेसल्स तक नहीं जाते हैं, ये 72 आवर्स का पीरियड होता है जिसमें आपके पास लिम्फेटिक वेसल्स तक वो नहीं गए हैं, ये होती है आपकी विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी टू गेट सेफ. कैसे सेफ होंगे, कहां जाएंगे, किसको फोन घुमाएंगे? आप जाएंगे एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर और वहां रिकमेंड करेंगे कि मुझे पीईपी, दैट इज पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस करानी है. और ये हेपेटाइटिस के लिए भी सेम ही चीज है. इसके अंदर क्या होता है, 72 आवर्स के अंदर आपको वहां पहुंचना है. 2 से 3 ड्रग दिए जाएंगे 4 हफ्तों तक, 28 डेज तक. अगर हल्की ब्रेक है तो, डीप वन नहीं है तो आपको दिया जाएगा 2 ड्रग्स, वरना 3 ड्रग्स, 28 डेज तक दिए जाएंगे. और उसके बाद रिपीट किया जाएगा 4 to 6 weeks बाद, उसके बाद रिपीट किया जाएगा 3 से 6 मंथ बाद चेक करने के लिए, राइट. पर जाना आपको 72 आवर्स के अंदर है, ये नहीं कि यू आर सिटिंग एंड यू आर जस्ट रिलैक्सिंग आराम से जाएंगे, नो, यू हैव टू गो देयर विद इन 72 आवर्स. उसमें वो एंटी रेट्रोवायरल वायरल आपकी थेरेपी करेंगे, राइट. अच्छा, यहां जाने से पहले प्लीज मेक श्योर दैट यू आर राइटिंग एवरीथिंग डाउन व्हेन दिस हैपेंस विद यू. डॉक्यूमेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है. ये मत सोचिए दिमाग में सब है मेरे क्या हुआ था, लिख के लेके जाइए कि क्या हुआ, कैसे वो प्रिक हुआ, एवरीथिंग शुड बी डॉक्यूमेंटेड, राइट. सो वॉश कीजिए वाटर से, एंटीसेप्टिक से वॉश कीजिए, और तुरंत भागिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल की तरफ, राइट. जीरोविडीन, लैमिविडीन, ये सब ड्रग्स आपको दिए जाते हैं. सुपरफिशियल कट के लिए मैंने आपको बताया 2 ड्रग्स, वरना डीप के लिए 3 कट्स.
दिस इज ऑल विच यू नीड टू नो. तीन पार्ट मैंने आपको बताया, एक समरी बता देता हूँ. पहला पार्ट मैंने आपको बताया कि इस तरीके के पेशेंट्स को ट्रीट कैसे करना है आपको, दैट मीन्स वर्बली ट्रीट कैसे करना है, कहां पे आपको उनको भेजना है अगर नहीं रिव्यू, अगर आपको नहीं ट्रीटमेंट करना है तो कहां भेजना है, कैसे भेजना है, कैसे बात करनी है, और ट्रीट करना है तो इंस्ट्रूमेंट को कैसे स्टरलाइज करना है. ये याद रखिए, इस पर इन्वेस्ट कीजिए, कुछ ज्यादा बड़ी आपकी इन्वेस्टमेंट नहीं है. हाइपोक्लोराइट तो आपके पास होगा ही, इस पर इन्वेस्ट कीजिए. और आपको तरीका मैंने बता दिया. और थर्ड थिंग, अगर प्रिक हो जाती है तो पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस के लिए 72 आवर्स के अंदर, यानी 3 दिन वेट कर रहे हैं, तुरंत तुरंत भागिए या लेके जाइए जिसको भी वॉन्ट है. उसके अंदर क्या होना है वो मैंने आपको बता दिया. 28 डेज की थेरेपी चलेगी, राइट. एंड दीज पेशेंट्स आर रियली रियली स्पेशल वंस बिकॉज दे आर ऑलरेडी गेटिंग सो मच फ्रॉम लाइफ. सो बी पोलाइट, बी ए जेंटलमैन, बी ए डॉक्टर. थैंक यू सो मच गाइज फॉर सो मच ऑफ लव. ऐसी सच वीडियोज के लिए आप लाइक करते रहिए चैनल को, पेज को सब्सक्राइब करते रहिए. कहीं बोलता नहीं हूं मैं, बस आपके प्यार से हमेशा मिल जाता है. थैंक यू सो मच गाइज, थैंक यू सो वेरी मच फॉर लिसनिंग. कीप लाइकिंग द वीडियोज, कीप स्प्रेडिंग द वीडियोज, एंड कीप लर्निंग एवरी डे टू इम्प्रोवाइज इंडियन डेंटिस्ट्री. एंड कीप लाइकिंग द वीडियोज एंड सब्सक्राइब द चैनल टू इम्प्रोवाइज योर डेंटिस्ट्री एंड लाइफ. लॉट्स ऑफ लव फ्रॉम डॉक्टर सरकार चौधरी. योर्स एंड योर्स सरकार. थैंक यू.